देखिए आने वाले समय में जो जानवरों को मारा जाता है मीट के लिए वो जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, क्योंकि जो मीट है वो जो है लैब के अंदर ही प्रोड्यूस करा जाएगा। दरअसल इसमें होगा क्या कि जो जानवर हैं उनके जो मसल्स हैं उनको लैब में प्रोड्यूस करवाया जाएगा। इससे फ़ायदा ये होगा कि हम जो है मांस के अंदर जो हार्मफुल सब्सटेंसेस हैं उनको हम कंट्रोल कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल हम जो है मीट के अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कंट्रोल कर पाएंगे। साथ ही साथ जो मीट है उसके अंदर जो है और न्यूट्रिएंट्स को भी ऐड करवाया जा पाएगा। फॉर एग्जांपल जो ओमेगा 3 फैटी एसिड है उसको जो है वहां पर ऐड करवाया जा सकता है। साथ ही साथ जो विटामिन हैं, जो मिनरल्स हैं, उनकी मात्रा को भी जो है इस तरीके से बढ़ाया जा पाएगा। और इस तरीके से जो मीट प्रोड्यूस होगा उसके अंदर जो है कम से कम जो है एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल होगा। तो ये जो है काफी हेल्दी मीट रहेगा और इस तरीके से जानवरों को जो मारना है वो भी जो है काफी कम हो जाएगा।